सिंगल स्ट्रोक में खांसी आती है अगर इस तरह से खांसी आती है तो इसके लिए बेहतरीन होम्योपैथिक दवा यूज करें कैलकेरिया कार्ब। कैलकेरिया कार्ब सिंगल डोज दें, सिर्फ एक बार 200 पावर की दवा दें, जीभ पर 4 बूंद। तो इस कैलकेरिया कार्ब से सिंगल स्ट्रोक की जो खांसी है वो निश्चित रूप से ठीक होगी। आप देखें होम्योपैथी का मिरेकल, कैलकेरिया कार्ब का यूज करें सिंगल स्ट्रोक खांसी में।